UKG children, this is a revision. Book name is Phonic Drill, and again वॉवल्स साउंड की रिवीजन है, वही ई और ए साउंड्स की है. साउंड ऑफ वॉवल ई ए वर्ड्स, एंड इट्स रिटन हियर ई ए इज़ प्रोनाउंस्ड इन 2 ways. मैं अभी बताऊंगी. ये 2 तरीके से ई और ए का प्रोनाउंसिएशन ये 2 तरीके से है. वो कैसे, मैम आपको पहले भी बता चुकी हैं और अभी फिर से बताएंगी. दिस इज़ रिटन बी ई ए के बीक. इनकी साउंड सुन रहे हैं आप, ई और ए की, ई, यस, इनकी साउंड बन जाती है ई. बीक, पी ई ए के पीक, डब्ल्यू ई ए के वीक, बी ई ए टी बीट, एच ई ए टी हीट, एम ई ए टी मीट, एन ई ए टी नीट, एस ई ए टी सीट, बी ई ए एस टी बीस्ट, एफ ई ए एस टी फीस्ट, एल ई ए एस टी लीस्ट, सी आर ई ए एम क्रीम, डी आर ई ए एम ड्रीम, एस सी आर ई ए एम स्क्रीम. एंड द अदर वे इज़ लाइक. अब इसी ई और ए की साउंड इसमें दूसरी तरह से होगी. इसमें वो ए की तरह सुनाई देगी आपको. एच ई ए डी हेड, बी आर ई ए डी ब्रेड, डी आर ई ए डी ड्रेड, टी एच आर ई ए डी थ्रेड, एस टी ई ए डी स्टैड, जी आर ई ए टी ग्रेट, एस डब्ल्यू ई ए टी स्वेट पसीना, बी आर ई ए के ब्रेक, बी ई ए आर बेयर, पी ई ए आर पेयर, डब्ल्यू ई ए आर वेयर, वाई ई ए आर एयर. सो दिस इज़ 2 ways ऑफ वॉवल्स का ई ए जो प्रोनाउंसिएशंस हैं उसका 2 तरीके से प्रोनाउंस वो कैसे होगा वो मैंने आपको बताया. आप इनकी रिवीजन इस बुक से करेंगे और उसके बाद यू विल राइट ऑल द वर्ड्स in 2 ways in your English notebook. So EA, it's written here, EA is pronounced in 2 ways. One is this, one way is this, and 2 way is this. This is A and this is E. This sound is E and this sound is A. So it is pronounced in 2 ways. Here you can see. So you will practice it and afterwards you will write it in your English notebook.